एबे आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर एक बड़ खबर सामना आसी। सूचना अनुसार आसंता 4 दिन राज्य में जारी रहिबो कोहला पाग। यही सबु अंचल में हालुकारु मध्यम धरणर वर्षार संभावना। तेबे आगकू केउं जिला को केते प्रतिशत वर्षा हेबो, केउं जिला को एहार प्रभाव अधिकरू अधिक मात्रा रहिबो ता नहीं संपूर्ण अपडेट जानिबा। किंतु ता पूर्वर वीडियो गुटे लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित अधिकरू अधिक मात्रा शेयर करंतु। आपण माने जदि आम चैनल में प्रथम थर पई वीडियो देखुथांती ताले एबे सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करी रखंतु, जहा द्वारा जब भी जेकोसी पाणीपागर लेटेस्ट अपडेट आपण माने सर्वप्रथम आम चैनल में पाई परिबे। ताहाले लेट न करी चलंतु खबर उपर नजर पकाइबा। तेबे सूचना अनुसार सारा राज्य में जारी रही कोहला पाग। अधिकांश स्थान में हालुका पवन सह हालुका वर्षा देखा मिली। पुरी समेत जगतसिंहपुर एवं गंजाम भी हालुका वर्षा होईछि। राज्य को प्रवेश करुवा पूर्वाली तरंगायित पवन प्रभाव में एभली पाग जारी रही। तेबे आसंता 4 दिन पर्यंत एभली पाग जारी रहिबो बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। आसंता काली दक्षिण ओडिशा रे हालुका वर्षा हेबार संभावना रही। वर्षा प्रभाव में वायुमंडल में जलीय बाष्पर परिमाण अधिक रहुथिबारु तापमात्रा उपरमुहा होईछि। उपकूल ओडिशार स्वाभाविक ठारू 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत तापमात्रा अधिक थिबा बेले अभ्यंतरीण एवं पहाड़िया अंचल में स्वाभाविक ठारू 4 डिग्री पर्यंत ऊपर रही पारद। तेबे आगामी 4 दिन पर पागरे परिवर्तन हो पारे बोली आकलन करिछि पाणीपाग केन्द्र। तेबे आपण माने वर्तमान भिडियोटी को केउं जिल्लारू देखुछन्ती एवं आपणक जिल्लार पाग किपरि अछि ता कमेंट माध्यम आमको जणांतु। जय जगन्नाथ।